जो कुत्ता होता है ना, अगर गलती से कहीं रोटी चुरा के भागे, आप ध्यान देना, कुत्ता भी अगर रोटी चुरा के भागेगा तो जहां से चुराएगा वहां कभी नहीं खाएगा, दूर किसी गली में ले जाएगा, दाएं बाएं देखेगा, फिर खाएगा। उसको पता है साला चोरी किया है। और अगर पालतू है, अगर उसके आगे कुत्ते डालो, रोटी डालो, तो पहले पूंछ हिलाएगा, और जहां पर डाली है वही खाएगा। उसको पता है ईमानदारी क्या है। कुत्ते को भी पता है क्या गलत है क्या सही है।